गुड मॉर्निंग शो गैंग एंड कैसे हैं आप लोग। तो अभी मॉर्निंग 6 o'clock हो रहा है। तो अभी राइड पे जा रहे हैं हम। तो हनीफ है, कैफ है साथ में, और अभी हमारे पुराने दोस्त हैं एम के भाई आ रहे हैं साथ में। तो फुल ठंड लग रही है। तो हमको एक्चुअली बहुत ज़्यादा ठंड लगती है, बट आज पता नहीं क्यों नहीं लग रही है। तो अभी निकल रहे हैं 6 बजे। गाड़ी भी ऑफ है, गाड़ी भी वहाँ पर खड़ी हुई है। तो अभी मीटअप पॉइंट हम लोग का गोपालन मॉल है, तो वो भी मेरे घर के पास है जहाँ पे मेरा सब्सक्राइबर मीटअप हुआ था। तो अभी हम लोग निकल रहे हैं, जा रहे हैं। और ठंड तो बहुत लग रही है अब। अंधेरा हुआ अभी तक, लाइट हम भी क्या बोले, नींद में हम। रोशनी नहीं आई अभी तक। तो देखते हैं, वहाँ पे जाके वेट करेंगे आपके भाई का, या क्या पता वही पहले आके होंगे। तो अभी ठंड बहुत थी तो इसलिए थोड़ा रुक के चाय वाय पी लिए हैं। तो एम के सुपर बाइक आ गए तब तक। तो गोपालनी के पास है एम के सुपर बाइक। बहुत ठंड है यार, मतलब यहाँ का क्लाइमेट समझ में नहीं आता। सुबह में इतना ठंड है, रात में इतना ठंड है, लेकिन जो दोपहर रहता है तो वहाँ बहुत गर्मी हो जाती है। तो ये एम के सुपर बाइक है, आ गए एम के सुपर बाइक है। हाँ ठंड है ना। खैरियत ब्रो। तो अभी हम लोग जा रहे हैं तुराहल्ली फॉरेस्ट। तो फॉरेस्ट जाके मजा करेंगे। और एम के सुपर बाइक नया ड्रोन लिए हैं। कौन सा ड्रोन लिए हैं? DJI स्पार्क, जो कि बड़े बड़े यूट्यूबर यूज़ कर रहे हैं। तो उसका टेस्ट लेना है, तो वही तुराहल्ली फॉरेस्ट में टेस्ट लेंगे। तो देखेंगे कैसा शॉट आता है, कैसा नहीं आता है। तो वहाँ जाके मिलते हैं। तो अभी हम लोग यहाँ से निकले हैं, अभी जा रहे हैं तुराहल्ली फॉरेस्ट। तो मतलब हम लोग तुराहल्ली फॉरेस्ट जाते रहते थे हमेशा, जब मोटो ब्लॉगिंग स्टार्ट नहीं किए थे। तो एम के सुपर बाइक जैसे कि लास्ट एक वीडियो में जो कोलैबोरेशन किए थे, तो उसमें AS 200 लेके आ गए थे। तब मालूम हुआ कि एम के सुपर बाइक AS 200 लिए हैं, और इसमें फॉग लाइट भी लगा दी है। अब बहुत मस्त लग रही है गाड़ी। तो गाड़ी बहुत मस्त है, मतलब बैलेंस देख लीजिए आप खुद ही। तो गाड़ी बहुत सही है, बैलेंस भी है गाड़ी में। तो अभी IG सर्कल के पास तरकारी खाली मिल रहा है यहाँ पे। तरकारी मार्केट बन गया यहाँ पे, इसका नाम IG तरकारी रख लेना चाहिए। और कैफ मेरा भाई पीछे से बोल रहा है कि एक YouTube चैनल बनाना चाहिए जिसमें खाली तरकारी का रिव्यू लेंगे। क्या नाम रखा चैनल का? क्या चैनल का? तरकारी रिव्यू। वाह मस्त है यार। Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers. क्या बोले अब, कल ही डाले वीडियो इसके बारे में कि एनिमल को हर्ट मत करो, लोग धक्का मार के चले जाते हैं। घोर चुतिया था थोड़ा, क्या मतलब क्यों कुत्ते को धक्का मार के चले जाते हैं। ऐसे आदमी लोगों को करना चाहिए, धक्का मार के चले आना चाहिए सही में। मतलब एनिमल को हर्ट करते बेजुबान है, इसलिए हर्ट करना ही तो आओ मेरे को हर्ट करो, फिर बताते हैं उल्टा जवाब कैसे देते हैं। मेरे में बहुत पाक जबान है। आ गए हैं हम लोग तुराहल्ली फॉरेस्ट। Group baby group। धप्पा क्या बचा? ये नोचा। तो अभी ऊपर जा रहे हैं, फिर से चलते क्या कन्नड़ा गोत्तिल्ला मामा। कैसा लग रहा है एम के सुपर बाइक चलते चलते? ठंड में मजा आ रहा है यार, सच्ची मस्त क्लाइमेट है। दूसरी बार Where are you going bro? Where are you going? Up. For what joy?
Huh? For what job? Cycling. Huh? Cycling. Cycling. Okay, subscribe my YouTube channel. It's BRS Shoaib. Okay. Don't tell anyone. Okay, just subscribe it. Okay. Press the bell icon for the notification. Okay. Thank you. Ask him what I said. Okay. Okay. Don't tell anyone. प्रमोशन कहीं नहीं रुकेगा ब्रो. हाँ? Okay. Oh, vlogger. Vlogger. No. You're vlogging, bro. No. I'm not blogging. Okay, what's your name? Sham. Sham. Yeah. Okay, do one thing. Subscribe my YouTube channel. Okay. Yeah. You're a blogger. I'm not a blogger. I'm a motor vlogger. And subscribe his channel also. It's MK Superbike. Okay. Even you guys subscribe. Yeah. Okay. Yeah. You can search my YouTube channel. BRS. BRS. Oris. Okay, nice meeting you. Yeah. Sham. Nice. Yeah. All the best for your vlogging. Thank you, bro. Thank you. इसका नाम शाम है. बोलो शाम में सब्सक्राइब करना. क्या निफ? पहुंच गया. ओह. कितने बार भी आओ अच्छा दिखता है यार. जबरदस्त दिखता बॉस. जबरदस्त. हनीफ जाके खड़ गया. हनीफ सुसाइड नहीं करना. BRS bro. BRS, don't forget to subscribe, okay? BRS. बहुत टाइम हुआ गेम खेले हुए. रिमोट है DJI का. थोड़ा DJI का. तो ये स्पार्क ड्रोन है. मस्त है. आवाज ड्रोन से इसकी बात से सब इतना चिल्ला रहे हैं यहाँ पे. मैं भी देखते रहता हूँ. मक्खी आवाज निकल गया ना. मक्खी का आवाज. ये क्या है? हनीफ. एमके भाई ये क्या है? ये फोन होल्डर. बैटरी है. वो बैटरी हो. हाँ बैटरी. बहुत अच्छा फोन होल्डर तुम्हारा. मुझे कैमरा में दिख रहा है. ये आपको इसके प्रोपेलर्स है. एक्स्ट्रा प्रोपेलर्स. अगर वो ब्रेक हो गया क्रैश में तो ये यूज कर सकते हैं. कितना पड़ा इसका? ये आपको इंडिया में अगर ले रहे हैं तो 65 पड़ेगा. क्योंकि ये दुबई से मंगाया है तो एक्सचेंज रेट वगैरह सब निकाल के 50,000. इम्पोर्टेड माल. तभी इसको उड़ता हुआ देखेंगे हम लोग. उड़ाइए जी. फोन कैसे चलती है? कैमरा मस्त है. उसको सेट करना है. Bye drone. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about, telling me I should do this, telling me I should do that, telling me things about rap, talking the truth and that stab in my back, they will knock me off track. No, too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shootings are strong. One shot to the head and I'm gone. I'm losing control but I can't let it go, cause I'm trying to get more. And I've been in the moment, I've been in the zone, and I'm moving alone. I don't pick up the phone when my family call, I've been doing it wrong and I don't know what's happening. Trying to get what I just been imagining, getting close and I just been examining all of the fake shit the game has been packaging. I've been keeping it real, I've been doing what I feel, I've been out here trying to kill every beat, I know I will. Everything I'm working on, every night another song. They've been quiet all along, they gon' notice when I'm gone. I come
from a town where most of the people are so close-minded. They go into school and they work in a job, but they don't even like it. I won't be put in a box. Nobody telling me what I should rock. Nobody telling me what I should drop. Cause I do what I want and just know I don't stop. Recording till 4 in the morning, they snoring. I'm pouring my soul into every story. I'm writing, producing, I mix it, I master. I'm building my craft and I'm not looking back. I've been going doing things I wanna do when I want to. Everybody wanna get a win, but they not do. Everybody wanna copy you, but they not you. Everybody wanna be cool, but they not new. Whoa, look how I go. Gonna be a dentist, I still got the flow. Never gonna lose cause I'm still doing both. Never gonna lose cause I've been on the movie scene. That's good. तो अभी जा रहे हैं हम लोग नीचे। अब नीचे जाके भी शायद ड्रोन शॉट करेंगे, अच्छा सा शॉट लेंगे। तो आज आए हम लोग तुरहल्ली वही ड्रोन टेस्ट करने के लिए, क्योंकि उनके भाई का वो ड्रोन टेस्ट करना था। तो अब तो आज तो पागल वाला हरकत की हम लोग। तो वो MK सुपर बाइक के वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो आप उनका चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिए। आज नहीं तो कल तक उनका भी वीडियो अपलोड होगा मेरे वीडियो के जस्ट बाद। तो आप ज़रूर उनका चैनल सब्सक्राइब करिए और जाके देखिए ये वाला वीडियो, क्योंकि मेरी पागलपंती पूरी भरी है वाले वीडियो। Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they've been talking about. Telling me I should do this, telling me I should do that. Telling me things about rap. Talking the truth and that stab in my back, they will knock me off track. No, too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shootings are strong. One shot to the head and I'm gone. I'm losing control but I can't let it go, cause I'm trying to get more. And I've been in the moment, I've been in the zone, and I'm moving alone. I don't pick up the phone when my family call, I've been doing it wrong and I don't know what's happening. Trying to get what I just been imagining, getting close and I just been examining all of the fake shit the game has been packaging. I've been keeping it real, I've been doing what I feel. I've been out here trying to kill every beat, I know I will. Everything I'm working on, every night another song. They've been quiet all along, they gon' notice when I'm gone. I come from a town where most of the people are so close-minded. They go into school and they work in a job, but they don't even like it. I won't be put in a box. Nobody telling me what I should rock. Nobody telling me what I should drop. Cause I do what I want and just know I don't stop. Recording till 4 in the morning, they snoring. I'm pouring my soul into every story. I'm writing, producing, I mix it, I master. I'm building my craft and I'm not looking back. I've been going doing things I wanna do when I want to. Everybody wanna get a win, but they not do. Everybody wanna copy you, but they not you. Everybody wanna be cool, but they not new. Whoa, look how I go. Gonna be a dentist, I still got the flow. Never gonna lose cause I'm still doing both. Never gonna lose cause I've been on the road. Come to your state and I'm killing the show. Know that I'm young and I still gotta grow. Know that I'm working the most, know I'm never gonna choke. And I'm looking back down on the people below. I've been keeping it real, I've been doing what I feel. I've been out here trying to kill every beat, I know I will. Everything I'm working on, every night another song. They've been quiet all along, they gon' notice when I'm gone. तो ठीक है, अब जा रहे हैं घर। तो यार अभी एक और शो गैंगस्टर बने हैं अभी तो MK सुपर बाइक, वो भी अब शो गैंग मेंबर हैं। तो यार आप लोग का सपोर्ट चाहिए उनको भी, मतलब बहुत मेहनत कर रहे हैं यार वो। तो आप लोग को एंटरटेन के लिए करने के लिए वो कर रहे हैं। और इस मंथ के एंड तक, मतलब न्यू ईयर तक इनका मेरा 2-3 कोलैबोरेशन वीडियो रहेगा अभी, और बहुत मस्त प्लान कर रहे हैं। तो एक वीडियो मेरे लिए चैनल पे आएगा, एक वीडियो उनके चैनल पे आएगा, जिसमें हम होंगे और बहुत मस्ती कर रहे होंगे। तो आप लोग प्लीज़, रिक्वेस्ट है, जो भी शो गैंगस्टर है उनका चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। नाम MK सुपर बाइक है, आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे उनके चैनल का नाम के साथ लिंक रहेगा।
अब जाके ज़रूर सब्सक्राइब करिए, उनको सपोर्ट करिए और मस्त मस्त वीडियो बनाते रहेंगे। और अब से ये भी रेगुलर वीडियो डालेंगे। और ये ड्रोन के बारे में जो है, अगर आपको ये ड्रोन लेना चाहेंगे स्पार्क का, DJI का, तो आप उनके चैनल में जाके उनका वीडियो है ड्रोन का जो अनबॉक्सिंग की है, वहाँ पे लिंक है, आप जाके वहाँ से ले सकते हो और बहुत वहाँ पे चीप में मिल रहा है। आप जाके देख लो एक बार चैनल। और अगर आप लोग शो गैंगस्टर हो, अगर इतने ही आप लोग हेल्प करते हो, मेरा सपोर्ट करते हो, आप इनको भी सपोर्ट करिए। इनके पास ड्रोन है, इनके पास 2 गिम्बल है, इनके पास DSLR है, इनके पास एक पर्पल ह्यू संग है। मतलब एक बार लास्ट कोलैबोरेशन में वीडियो याद ही होगा, जो पहला कोलैबोरेशन था इनके साथ, पर्पल ह्यू संग, तो वही है ये MK सुपर बाइक। आप बहुत मेहनती आदमी है, बहुत मेहनत कर रहे हैं मोटो ब्लॉगिंग के लिए, बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। तो प्लीज़ आप जाके सब्सक्राइब करिए चैनल, क्योंकि वो डिज़र्व करते हैं। और जब हम स्टार्टिंग में, मेरा कम सब्सक्राइबर था 100-150 में, जब हम हिम्मत हार गए थे, क्योंकि बैंगलोर के जितने भी मोटो ब्लॉगर हैं सब मेरे अगेंस्ट थे, मेरे वीडियो पे उल्टा सीधा कमेंट करते थे, तब जाके यही एक बंदे थे जो हम मेरा सपोर्ट लिए हैं, ये और बुलेट आइज। लेकिन ये बंदे बहुत सपोर्ट किए मेरा स्टार्टिंग से एंड तक, और अभी तक बहुत सपोर्ट कर रहे हैं। तो फर्ज तो बनता है यार आप लोग का, जो बंदा मेरे को सपोर्ट किया, मेरे को इतने ऊपर तक लेके आया, आप उनको सब्सक्राइब करोगे, आप लोग उनको सपोर्ट करोगे। अगर वो नहीं होते तो शायद हम इस हाइट में नहीं रहते हैं अभी, आप लोग के सामने नहीं होते हैं अभी, आप लोग और हम लोग शो गैंगस्टर नहीं होते हैं अभी। तो यार आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब करिए, चैनल का नाम MK सुपर बाइक है और लिंक डिस्क्रिप्शन में ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। तो हम चलते हैं यार, वीडियो पसंद आई तो यार लाइक मारो। हनीफ कितना एम करें, कितना लाइक एम करें? हाँ 5000, तो एम करते हैं 5000 लाइक्स का। नहीं 5.5 क्या है, 5.5 बोल रहा है। शोगान कर सकती है, हाँ शोगान कर सकते हैं 5.5। तो 5000 सब्सक्राइब, 5000 लाइक्स चाहिए। और हाँ ज़रूर लाइक करिएगा, 5000 एम करते हैं। और अगर आप लोग न्यू हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। एंड इफ़ यू आर नॉट अ पार्ट ऑफ शो गैंग देन मेक श्योर टू सब्सक्राइब इट, बिकॉज इट्स एवरी डे ब्रो। एंड हम चाहते हैं कि इस मंथ के एंड में न्यू ईयर तक मेरा 50,000 सब्सक्राइबर हो जाए, बस हो जाना चाहिए। आप लोग यार सब्सक्राइब करो, बस हम नहीं आते 50,000 कर लीजिए। सब बोलते हैं यार इंडिया के फास्टेस्ट ग्रोइंग मोटो ब्लॉगर है, 6 महीना में 50,000 हो जाएगा तो बहुत अच्छी बात है यार, है कि नहीं? तो आप सब्सक्राइब करिए। और दोस्त हु आर नॉट फॉलोइंग मी ऑन इंस्टाग्राम, लिंक इन डिस्क्रिप्शन, डू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम, बिकॉज मेरी चंपा गली को और फॉलोवर चाहिए यार, बस चाहिए, अब हम नहीं आते। तो सब्सक्राइब शेयर सब करिए। और MK सुपर बाइक का चैनल यहाँ से सब्सक्राइब करिए, अगर मेरे को नहीं कर रहे कोई बात नहीं, बट उनका चैनल ज़रूर से सब्सक्राइब करा दे, तो उनका चैनल ज़रूर से सब्सक्राइब करिए। तो हम चलते हैं। हैव अ गुड डे बॉयज।